और दोस्तों इन स्क्रूज को ज़्यादा टाइट नहीं करना, यानी कस के टाइट नहीं करना, हल्का सा टाइट करके इसको छोड़ देना है इस तरीके से। और दूसरा स्क्रू भी इसी तरीके से लगा देंगे। तो ये हमारी दूसरी हार्ड डिस्क भी माउंट हो गई। ये पहले वाली हार्ड डिस्क है, ये दूसरी है। अब हम इसके कनेक्शन करेंगे। तो जो हमारे पहले वाले हार्ड डिस्क है उसको हम दोबारा लगा देंगे SATA पोर्ट 1 पे। ये इसमें जो कट बना होता है इसको आप देख के मैच करके इसको लगा देंगे। तो इस पोर्ट पे हमारी पहले वाली हार्ड डिस्क कनेक्ट हो गई जो पहले लगी हुई थी। अब इसको कनेक्ट करने के लिए हम एक SATA केबल लेंगे।